हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर दुर्गेश कुमार होमियो एंड हर्ब्स के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का विषय है कफ। कफ यानी खांसी। खांसी क्या होती है? खांसी एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो इरिटेशन इन द थ्रोट या एयरवेज पैसेज में होता है। यानी हमारे गले या एयरवे पैसेज में कोई इरिटेशन होती है तो हमें उसमें एक रिफ्लेक्स एक्शन होता है जिससे फोर्सफुल या रैपिड एक्सपल्शन होता है, जिसकी वजह से जो हमारे पैसेज में फॉरेन पार्टिकल्स या म्यूकस या जर्म्स या कोई इरिटेंट आ जाता है वह बाहर निकल जाता है। खांसी दो प्रकार की होती है। साधारणतः इसको दो प्रकार की होती है, एक ड्राई कफ और दूसरा वेट कफ। ड्राई कफ में यानी खांसी सूखी होती है, यानी कफ में कुछ निकलता नहीं है, सूखी सूखी खांसी आती रहती है। उसमें एक ठसका भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, या लगातार खांसी आती है। उसी तरह जो वेट कफ होता है, यानी जो खांसी होती है उसको खांसने के बाद उसमें कुछ म्यूकस या बलगम निकलता है, उससे वेट खांसी कहते हैं। जो ड्राई कफ होता है उसके जो कॉजेज होते हैं उसमें फ्लू यानी सर्दी जुकाम हो सकती है, एलर्जी हो सकती है, साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, कभी कभी अस्थमा में भी खांसी होती है, गले में लैरिंजाइटिस या टॉन्सिल हो जाता है, या थ्रोट में कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो ज़्यादातर सूखी खांसी होती है। उसी तरह वेट खांसी जो होती है वह हमारे लंग्स में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो उससे म्यूकस का सिक्रीशन होता है, और यह म्यूकस सिक्रीशन शुरू में तो वाइट कलर का होता है, बाद में यह येलो भी हो जाता है। यह वेट खांसी अधिकतम ब्रोंकाइटिस या निमोनिया में भी होती है। इसमें गले में खराश भी होती है। कफ में जो होम रेमेडीज हैं, यानी हमारे जो घरेलू उपाय हैं जो खांसी से हमें राहत देते हैं, उनमें सर्वप्रथम है हनी। यानी अगर हम शहद को चाटें या शहद का सेवन करें तो हमें खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। उसके अलावा गिंजर यानी अदरक, अगर अदरक का टुकड़ा अगर मुंह में हम रख के उसे चूसें या अदरक की चाय बनाएं तो भी हमें काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा टर्मरिक यानी हल्दी, अगर हल्दी का सेवन एक गिलास गर्म दूध में आधे चम्मच हल्दी का पाउडर डाल करके पिएं तो हमें खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। उसके अलावा अगर हम भाप लेते हैं या स्टीम इनहेलेशन करते हैं तो कफ में काफ़ी राहत मिलती है। खांसी से बचने के लिए हमें तीन चीज़ें यानी ठंडी चीज़ों से बचाव करना चाहिए। यानी हमें ठंडा खाना नहीं खाना चाहिए, ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, और ठंडी हवा से भी बचाव करना चाहिए। इससे भी खांसी में हमें बचाव होता है। दूसरी चीज़, हमें पोल्यूशन से भी बचना चाहिए। कभी कभी पोल्यूशन या एलर्जेंस होते हैं तो उस वजह से भी हमें खांसी आ जाती है। और एक अन्य चीज़ें हैं, अगर आपको खांसी ज़्यादा आ रही है तो कोशिश करें कि कम बोलें, इससे भी खांसी में बचत हो सकती है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप बोलेंगे उतनी ही ज़्यादा खांसी आपको आएगी। हमारी होम्योपैथी में खांसी का बहुत सटीक इलाज है, यानी खांसी में होम्योपैथिक दवाएं बहुत कारगर हैं। उनमें सर्वप्रथम एक दवा है एकोनाइट। अगर खांसी सर्दी जुकाम या गला बैठने की वजह से आ रही हो, यानी अगर आप कहीं कोल्ड वेव से हो तब खांसी आ रही हो, तो आपको एकोनाइट 200 नंबर की दिन में 3 बार लेने से आपको खांसी से राहत हो जाएगी। उसके अलावा अगर खांसी में गले में खराश भी है और सूखी खांसी आ रही है, गला बैठ रहा है, तो एक दवा है हिपरसल। या हिपरसल 200 नंबर की पोटेंसी में लेने से खांसी में काफ़ी आराम मिल जाता है। उसी तरह एक दवा है ब्रानिया। ब्रानिया सूखी खांसी है जो सिर्फ दिन में आती है तो हमें खांसी से काफ़ी राहत मिलती है। खांसी में ब्रानिया 200 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 बार, याद रहे सूखी खांसी वह भी दिन में।
इसके अलावा एक दवा है ड्रोसेरा। अगर यही खांसी रात को सोते समय आ रही है, यानी अगर आप बिस्तर पे जा रहे हैं और खांसी बढ़ जाती है, तो ड्रोसेरा बहुत अच्छा काम करती है। एक और खास चीज है एंटिमटाड 200 नंबर की दवा। यह उस खांसी में बहुत अच्छा काम करती है जिसमें मौसम बदलता है और खड़खड़ की आवाज आती है, यानी जब खांसते हैं तो सीने में खड़खड़ाने की आवाज लगती है, तो यह दवा बहुत अच्छा काम करती है। एंटिमटाड 200 नंबर की पोटेंसी में दिन में 3 बार। अगर खांसते खांसते अगर आपको उल्टी भी महसूस हो रही है या जी मिचला रहा है और उल्टी हो जा रही है, तो एक दवा है इपिकाक। इपिकाक भी 200 नंबर पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार लेने से खांसी साथ में नौजिया और वोमिटिंग की फीलिंग दोनों में आराम मिलता है। एक अन्य दवा है सैम्बुकस। यह बच्चों की खांसी में बहुत अच्छा काम करती है और खासकर सूखी खांसी जो स्पाज्मोडिक कफ हो, यानी खांसी लगातार आ रही हो, एक बार शुरू हो जाती है तो रुकने का नाम नहीं लेती है और ये बच्चों में बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। रात में इसकी खांसी बढ़ जाती है। दूसरी चीज, इस सैम्बुकस मेडिसिन में जो बच्चों में अस्थमा की शिकायत होती है, उसमें भी यह दवा काफी हेल्प करती है। इसके अलावा खांसी में यानी कफ में कुछ दवाएं बनी बनाई कॉम्बिनेशन में सिरप फॉर्म में भी उपलब्ध है। उनमें एक दवा है मेडिसिन कंपनी की कफीज सिरप 5-5 ml दिन में 3 बार लेने से खांसी में काफी राहत मिलती है। इसी के साथ एक दूसरी दवा आती है बैक्सन कंपनी की है कफ एड्स प्लस। यह खांसी में बहुत अच्छा काम करती है। यह दवा भी 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार लेने से खांसी में काफी राहत मिलती है।